Hello, welcome everyone. Welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu. So guys, today we are moving on to another very important issue, regarding Indian polity that has cropped up, and in fact it hogged highlights as well as it remained in news for pretty much time. That is regarding the contempt of court. Today we shall be discussing on this issue, and ultimately we shall be concluding what is the way forward. But first of all, हम ये डिस्कस करेंगे कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या होती है, कितने किस्म की कंटेम्प्ट, कुछ क्वेश्चंस हम आंसर करेंगे. कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कितने किस्म की होती है, क्या कॉन्स्टिट्यूशन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की पावर ग्रांट करता है हमारी जुडिशरी को, पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट, राइट? एंड यू नो, क्या ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की जो पावर है, राइट, क्या ये यू नो इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच और इन द डेमोक्रेसी, क्या उसके यू नो साथ कंपैटिबल है, या कुछ रिफॉर्म चाहिए इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, राइट? बिकॉज वी शैल बी आंसरिंग कि क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इतनी ज़रूरी है हमारी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के लिए, क्या इसमें कोई चेंजेस होने चाहिए कि जो ऑर्डिनरी सिटीजन हैं वो ऑनेस्टली क्रिटिसाइज भी कर सकें हमारी जुडिशरी को. दीज आर द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स दैट वी शैल बी हाईलाइटिंग इन दिस वीडियो. बट फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स डिस्कस द कंटेक्स्ट ऑफ दिस debate or controversy is the sentencing of Advocate Prashant Bhushan for contempt of court, contempt of the Supreme Court, for which you must be aware of the fact that kafi news mein raha ki Prashant Bhushan, Advocate Prashant Bhushan ko 1 rupya, you know, symbolic Supreme Court ne ultimately fine kiya. That was a bench led by 3 judges of the Supreme Court, Justice Arun Mishra, Justice Murari Lal, and there was another justice, right, who eventually sentenced Prashant Bhushan for his tweets against the current CGI Justice Bobde and ex Chief Justice of India, okay, regarding you know their role in destruction of democracy, right? So far as Prashant current CGI's tweet is concerned, it was regarding his riding a motorbike of a BJP leader somewhere in Nagpur, right, wherein he tweeted that Chief Justice of India is enjoying a ride, whereas the people of this country are suffering, right? Now, to what extent this amounted to contempt of the court, and what was the justification of sentencing Prashant Bhushan, although it was symbolic, right? We shall be analyzing all these issues, right, in today's video, right? So, ye context apne yaad rakhna. Okay, so probably main questions we can spot. Number one, पहले व्हाट इज कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिस्कस द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस पावर इन अ डेमोक्रेटिक पॉलिटी. ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यू नो वी कैन एक्सपेक्ट इट यू नो इवन दिस ईयर्स मेंस. तो ये क्वेश्चन राइज होता है कि पहले कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस डिस्कस करिए, राइट, डेमोक्रेटिक पॉलिटी में. ठीक है, कि जो हमने ऑलरेडी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी में भी डिस्कस किया था कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इसलिए ज़रूरी है टू अजर्ट और टू प्रोटेक्ट द इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी, राइट, सो दैट people will have faith in the judicial system of this country, right? And you know wo baat sach ho ki har aadmi jab kehta hai ki koi baat nahi, main tumhe court mein dekh lunga, isliye kyunki courts ke upar usko bharosa hai, right? Aur ye kahan tak contempt of power judiciary ke paas hone se is cheez ko assert kiya jata hai. Second question aap dekh sakte ho, the use of contempt power by the courts has been a source of major controversy in the recent past. क्योंकि काफ़ी डिबेट हुई कि ये पावर होनी चाहिए या इसमें कोई डाइल्यूशन होनी चाहिए, राइट? समय तो उस कॉन्टेक्स्ट में, डू यू थिंक दैट दिस पावर इज अ डेमोक्रेटिक एनाक्रोनिज्म, कि डेमोक्रेसी में ये आउटडेटेड है? डेमोक्रेटिक एनाक्रोनिज्म का मतलब है कि इज दिस पावर एन आउटडेटेड कंसेप्ट इन द डेमोक्रेटिक सेटअप दैट वी हैव इन आर कंट्री, वेर इन फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इज वन ऑफ द मोस्ट चेरिश्ड fundamental rights or civil liberties of the people, right? Okay, having said that, we shall be answering all these questions automatically jab hum is pure video ko cover karenge, right? Now coming to first and foremost question, what is contempt of court, kisko kehte hain? Theek hai, to contempt of court, as the name in signifies, contempt of court in simple words aap ye keh sakte ho ki ek line mein contempt of court is
टू स्कैंडलाइज द कोर्ट, ठीक है, टू ब्रिंग द जुडिशरी इन टू डिसरिस्प्यूट, सो दैट राइट सच दैट पीपल ऑफ दिस कंट्री स्टार्ट लुकिंग विद स्केप्टिसिज्म एट द इम्पार्शियलिटी एज वेल एज द कंडक्ट ऑफ द जजेस, ठीक है. जैसे एक न्यूज़पेपर में मैं आपको एक एनेक्डोट बता रहा हूँ. एक न्यूज़पेपर ने एक न्यूज़ आइटम पब्लिश की वेर इन दैट न्यूज़पेपर रिपोर्टर ऑफ दैट न्यूज़पेपर अलेज्ड दैट द जज ऑफ ए सुप्रीम कोर्ट एंड हिज टू सन्स राइट दे हैव बीन अवॉर्डेड पेट्रोल पंप्स बाय द मिनिस्टर कंसर्न आउट ऑफ हिज डिस्क्रिशनरी कोटा. दिस आइटम वॉज पब्लिश इन द न्यूज़पेपर एंड अल्टीमेटली ऑन इन्वेस्टिगेशन इट वॉज फाउंड दैट दिस वॉज ऑल फॉल्स एंड फ्रिवलस. इसमें कोई सब्सटेंस नहीं था मगर फिर भी वो न्यूज़ आइटम पब्लिश गई, ठीक है. सुप्रीम कोर्ट ने जिससे अल्टीमेटली हमारी जुडिशरी का जो रिप्यूट है या जो उसकी रिस्पेक्ट है डेफिनेटली इट रेज द क्वेश्चन मार्क, ठीक है, अबाउट द मिस यूज ऑफ द पावर बाई द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट वेर इन, ठीक है, डिस्क्रिशनरी कोटा से उसके बच्चों को उसके दो बेटों को पेट्रोल पंप दिए जाते हैं. तो इसको जब इन्वेस्टिगेट किया तो इन्वेस्टिगेशन में पता लगा कि ये सिर्फ हेयर से था, ठीक है, फॉल्स एंड फ्रिवलस न्यूज़ आइटम थी एंड इट वॉज पनिश्ड बाई द कोर्ट राइट एंड कंसिडर्ड बाई द कोर्ट एज इट्स कंटेम्प्ट एंड द पब्लिशर प्रिंटर राइट एडिटर एज वेल एज द रिपोर्टर ऑफ दैट न्यूज़पेपर वर सेंटेंस्ड बाई द कोर्ट फॉर हैविंग कमिटेड कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तो कहने का मतलब जिस ऐसा कोई एक्ट या ओमिशन जिससे कोर्ट की जो रेपुटेशन है, ठीक है, राइट, या कोई ऐसा कंडक्ट जिससे ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में इंटरफेरेंस होती है, राइट, या ऐसा कोई एक्ट या ओमिशन जिससे कोर्ट को स्कैंडलाइज किया जाता है उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कहते हैं. वी शैल बी डिस्कसिंग व्हाट कैन अमाउंट टू कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, क्या क्या आएगा उसमें, बट सिंपल डेफिनेशन इज इन सिंपल टर्म्स एनी एक्ट ऑन द पार्ट ऑफ ए पर्सन दैट ईदर टेंड टू लोअर द अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट्स और इंटरफेयर्स इन द ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस इज रेफर्ड टू एज द कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. इज दैट क्लियर दैट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट दैट वी शैल बी डिस्कसिंग लेटर, बट ये एक सिंपल डेफिनेशन है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. नाउ वट दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वट अमाउंट टू कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. जब हमने डिफाइन कर दिया कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एक ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के साथ इंटरफेयर करना, ठीक है, या ब्रिंगिंग जुडिशरी इन टू डिसरिप्यूट राइट और टू स्कैंडलाइज द कोर्ट राइट. सो फॉलोइंग इंस्टेंसेज कैन अमाउंट टू, प्लेनली स्पीकिंग राइट, हम ये कह सकते हैं कि ये कंडक्ट या ये एक्ट, ठीक है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कैटेगरी में आ सकता है राइट. सो प्लेनली स्पीकिंग कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इज नॉट ए सिंगल एक्ट और ओमिशन बट कैन एम्ब्रेस इन नंबर ऑफ इंस्टेंसेज इन इट्स एम्बिट. एज सच सम ऑफ द फॉलोइंग इंस्टेंसेज कैन कॉन्स्टिट्यूट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, ठीक है, ये इंस्टेंसेज कॉन्स्टिट्यूट करते हैं. नंबर वन, इंसिनुएशन डेरोगेटरी टू द डिग्निटी ऑफ द कोर्ट. आप नोट कर सकते हैं इसको. इंसिनुएशन का मतलब होता है इनडायरेक्ट रेफरेंस, इनडायरेक्ट कोई एलिगेशन लगाना, इनडायरेक्ट डायरेक्टली नहीं करना, इंसिनुएट करना, ठीक है, इनडायरेक्ट रेफरेंस, इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट सेंस इट कैन बी डेरोगेशन अगेंस्ट द जजेस ऑफ द कोर्ट राइट, या इनडायरेक्टली जजेस को अलग अलग एलिगेशंस लगाना इनडायरेक्ट सेंस में, जिसको हम कहते हैं कि एक टाइप का वेल थ्रेट देना, ठीक है, ये सारे कंडक्ट कौन से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आएंगे. तो इसलिए इंसिनुएशन में इनडायरेक्ट रेफरेंस, इंसिनुएशंस डेरोगेटरी टू द डिग्निटी ऑफ द कोर्ट व्हिच आर कैलकुलेटेड टू अंडरमाइन द कॉन्फिडेंस ऑफ द पीपल इन द इंटेग्रिटी ऑफ द जजेस. मैंने आपको पहले बताया कि लोगों का कॉन्फिडेंस जब जजेस में राइट समय कम होगा उन रेफरेंस से, उन इंसिनुएशन से, उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा, ठीक है. मैंने आपको पहले एग्जांपल बताई कि जैसे वो न्यूज़ आइटम पब्लिश हुई न्यूज़पेपर में जिसमें ये कहा गया कि एक सुप्रीम कोर्ट के जज के दो बेटों को मिनिस्टर ने अपने डिस्क्रिशनरी कोटा से पेट्रोल पंप्स अलॉट किए हैं राइट. तो ये एक टाइप की कौन से जज के अगेंस्ट ही एक टाइप की इंसिनुएशन थी जिससे राइट डेफिनेटली क्या होगा, लोगों का कॉन्फिडेंस इन द इंटेग्रिटी, कॉन्फिडेंस ऑफ द पीपल इन द इंटेग्रिटी ऑफ द जजेस कम होगा, ठीक है. तो ये एक इंस्टेंस हो सकता है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का. नंबर टू, एनी अटेम्प्ट बाय वन पार्टी टू प्रेजुडिस द कोर्ट अगेंस्ट द अदर पार्टी टू द एक्शन. दो पार्टीज कोर्ट में केस कर रही हैं और एक पार्टी ने
कोर्ट को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की सो दैट केस या कोई वर्डिक्ट उसके फेवर में आए, राइट? दैट वॉज अगेंस्ट द प्रेजुडिस, जो कुछ भी है कि उसने देखो जी उसने ये एलिगेशंस लगाई, राइट? उसने आपके बारे में ये कुछ बोला, राइट? वो कहता है मैं जजेस से नहीं डरता, ठीक है, जो मर्जी जजेस कर ले, जज करप्ट है या कुछ भी, राइट? उसको प्रेजुडिस करने की कोशिश की, राइट? सो एनी अटेम्प्ट बाय वन पार्टी टू प्रेजुडिस द कोर्ट अगेंस्ट द अदर पार्टी टू द एक्शन इज ऑल्सो एन एक्शन, राइट, amounting to contempt of the court. Number three, to stir up public feelings on the question or matter pending for decision before the court, right, and trying to influence the judges in one's favor. ठीक है, जैसे इसको कहते हैं kind, it's a kind of media trial. ठीक है, अभी case court के पास चल रहा है, it's let's say criminal proceeding चल रही है, राइट? और मीडिया ने पहले ही अपनी वर्डिक्ट दे दी, ठीक है, बाय हाइपिंग द पब्लिक ओपिनियन, बाय हाइपिंग द पब्लिक इमोशंस, राइट? कि ये कसूरवार है, इसने ये किया है, ये सब कुछ, मतलब मीडिया ने पहले ही ट्रायल कर दी. अभी जजेस, राइट, ने उस केस को सुनना था और इन्वेस्टिगेट करना था, जब उसमें प्रोसीडिंग्स कंटिन्यू करनी थी, तो उन्होंने पहले ही टू पब्लिक फीलिंग्स, सो दैट पब्लिक कौन से पब्लिक की फीलिंग को स्टर अप करना, ठीक है, राइट? To stir up public feelings on the question or matter pending for decision before the court and trying to influence the judges in one's favor. ठीक है, और उसके फेवर में, right, अब इस तरीके से मीडिया या किसी भी तरीके से जजेस को इन्फ्लुएंस करना, ठीक है, by a person in one's favor, by whipping up the public opinion or by any other means. Next, number four. An attempt to affect the minds of the judges and to deflect them from performing the duty by flattery and veil threat. ये कुछ भी हो सकता है, जैसे आप मूवीज में देखते हो कि जजेस को या फ्लैटर करके उनके चेंबर्स में जाके अदरवाइज, राइट, या उनको कोई veil threat देके, ठीक है, कि अगर तुमने जजमेंट मेरे फेवर में नहीं दी, ठीक है, राइट, देन, ठीक है, देन योर फैमिली विल बी एलिमिनेटेड, ठीक है, या योर फैमिली विल नॉट बी सेफ, या कुछ भी कह दिया. veil threat देना और जजेस के माइंड्स को अफेक्ट करना भी, राइट, एक कंटेम्प्ट का ही मैटर है. तो इतने इंस्टेंसेस है कंटेम्प्ट कोर्ट में, एक चीज नहीं है. एट द एंड ऑफ द डे, ठीक है, इट अमाउंट्स सिंपली टू इंटरफेयर इन द ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द जस्टिस. ये मैं आपको इसलिए डिटेल में बता रहा हूं, आपके पास मेंस में आंसर लिखने के लिए इतने वर्ड्स नहीं होंगे, बट जस्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट डज अमाउंट टू इंटरफेयरिंग इन द ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस. किस किस को कह सकते हो ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन? जब आप मीडिया ट्रायल कर रहा है, उससे पहले कि जजेस अपनी कोई वर्डिक्ट दें या प्रोसीडिंग्स को कंटिन्यू करें, वो एक ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के साथ इंटरफेरेंस है ना, इसलिए वो भी कंटेम्प्ट है, ठीक है, राइट? और टू स्कैंडलाइज द कोर्ट, ठीक है, या जजेस, ठीक है. एक और चीज आपने समझ ली, जजेस को जब हम पर्सनल अटैक करेंगे वो डेफेमेशन हो सकती है, जिसके लिए हमारे पास अलग रेमेडी है, क्रिमिनल आर्सिबल लाइबिलिटी. जब हम कोर्ट या किसी भी जज को उसकी जुडिशियल कैपेसिटी में स्कैंडलाइज करते हैं, जिससे सोसाइटी का इंटरेस्ट सफर करता है, राइट, तो देयर इज अ थिन लाइन ऑफ डिस्टिंक्शन बिटवीन डेफेमेशन एंड कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट मतलब जब हम जजेस की पर्सनल एलिगेशन लगाएंगे, ठीक है, इन इज पर्सनल कैपेसिटी, नॉट इन इज जुडिशियल कैपेसिटी, देन दैट मे अमाउंट टू डेफेमेशन ऑफ दैट जज. बट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होगी जब जस्टिस जज उसके काम में इस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं कि सोसाइटी एट लार्ज उसका इंटरेस्ट सफर करता है, तब वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आएगा. तो कभी आपको पूछा है व्हाट इज द डिस्टिंक्शन बिटवीन डेफेमेशन एंड कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. तो एन अटेम्प्ट टू अफेक्ट द माइंड्स, राइट. नंबर फाइव, एन एक्ट और पब्लिकेशन व्हिच स्कैंडलाइजेस द कोर्ट बाय एट्रिब्यूटिंग डिसऑनेस्टी टू अ जज इन द परफॉर्मेंस और डिस्चार्ज ऑफ हिज फंक्शन. जैसे मैंने आपको वो बताया कि राइट, एक न्यूज़पेपर में पब्लिश किया, जो मैंने आपको अगेन यू कैन कोट इट, राइट कि एक जजेस सुप्रीम कोर्ट के जज के अगेंस्ट एक न्यूज़पेपर ने रिपोर्ट किया कि उसके दो बच्चों को पेट्रोल पंप डिस्क्रिशनरी कोटा से मिनिस्टर ने अलॉट किए हैं. तो ये वही हो गया ना, एन एक्ट ऑफ पब्लिकेशन, उसने पब्लिकेशन किया था विच स्कैंडलाइजेस द कोर्ट बाय एट्रीब्यूटिंग डिसऑनेस्टी टू अ जज इन द परफॉर्मेंस और डिस्चार्ज ऑफ हिज फंक्शंस, राइट. एंड लास्टली विलफुल, ये इसका मतलब ये है कि कंटेम्प्ट में दो चीजें आ सकती हैं, या पब्लिकेशन कुड बी ईदर थ्रू वर्ड्स ऑफ माउथ और इट कुड बी थ्रू रिटन फॉर्म या रिटन वर्ड्स, राइट.
willful disobedience or non-compliance of the court's order. This is a kind of civil contempt. We shall be discussing what are different types of contempt. ये एक civil contempt का matter होता है कि जब हम court के order को defy करते हैं, non-comply करते हैं, तो वो civil contempt होगा, right? इसलिए willful, जानबूझ के, willful disobedience or non-compliance of the court's order is also a matter of contempt. In short, आप कह सकते हो, we can argue that a contempt of court shall be committed when a court is scandalized, वही मैंने आपको बताया, court is, उसको scandalized किया जाता है, by casting unwarranted, uncalled for and unjustified aspersions, या insinuations मैंने कहा, ठीक है, aspersions on the integrity, ability and impartiality or fairness of a judge in the discharge of his judicial functions, right, judicial function में, right, which affects the cause of the society. Right, as it amounts to an interference with the due course of administration of justice. I have already explained it. In short, आपने ये कहना है कि ये, you know, आप यहाँ से ही इसको conclude कर सकते हैं कि actually contempt of court ये है. ठीक है, वो मैंने आपको अलग-अलग instances बताए. For instance, in a notary case, the Supreme Court charged the contempt when he was found to have charged the courts as an, right? जैसे एक केस में ये एक instance था कि एक individual ने, you know, court को ये एलिगेशन लगाया कि जो जुडिशरी है ये हमारी एलिटिस्ट ओरिएंटेड जुडिशरी है, यहाँ सभी यू नो एलिट लोग बैठे हैं और इसलिए ये एक इंस्ट्रूमेंट है ऑपरेशन का, जैसे मार्क्स की थ्योरी में कहा जाता है कि बेस सुपरस्ट्रक्चर थ्योरी में, कि ये एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ ऑपरेशन है, राइट, गरीब लोगों के गेस, क्योंकि जजेस हमेशा अमीर लोगों के फेवर में जजमेंट देते हैं, राइट, कीपिंग इन व्यू देयर मेंटल मेकअप एंड देयर बायस्ड नेचर, राइट, और जो गरीब है जिसके पास कोर्ट में पहुंचने का एक तो ना ही उसके पास वेज एंड मीन्स है, बट अगर वो जाता भी है तो, राइट, उसके अगेंस्ट हमेशा जजमेंट आती है, उसके फेवर में नहीं आती. तो इसलिए इन नोटरी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट चार्ज द कंटेम्प्टर होता है जो बंदा कंटेम्प्ट करता है, कंटेम्नर विद कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट व्हेन ही वाज फाउंड टू हैव चार्ज द कोर्ट एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ ऑपरेशन एंड होल्डिंग दैट द जजेस वर गाइडेड एंड डोमिनेटेड बाय क्लास हेटरड not halted, hatred, ठीक है, instinctively favoring the rich as against the poor. According to the court, such words tend to weaken the authority of the courts and will have the effect of lowering the prestige of judges and courts in the eyes of the people. ठीक है, रवे कि जजेस को elitist कहा, biased कहा, क्योंकि वो instrument of oppression है against the poor and weaker sections, right? ये सारे words, right? Contempt के एम्बिट में आते हैं. ओके, व्हाट डज नॉट अमाउंट टू कंटेम्प्ट, ऑलवेज मैं बता रही, ये भी आपने लिख देना है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में क्या क्या आता है वो हमने दिख लिया, और व्हाट डज नॉट, तो एज हेल्ड बाय द अपेक्स कोर्ट इटसेल्फ दैट अ फेयर रीजनेबल एज वेल एज लेजिटिमेट क्रिटिसिज्म ऑफ द जुडिशरी और फॉर दैट मैटर द कंडक्ट ऑफ ए जज इवन इज जुडिशियल कैपेसिटी डज नॉट कॉन्स्टिट्यूट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. फेयर रीजनेबल, या जैसे कि एक न्यूज़पेपर रिपोर्ट कर रहा है, यू नो, एंड अकॉर्डिंगली, यू नो, ए लीगल रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहा है एंड अकॉर्डिंगली क्रिटिसाइजिंग द जजमेंट ऑफ द कोर्ट, ठीक है, राइट, कि ये कोर्ट की जजमेंट सही नहीं है. जैसे हमने देखा सबरीमला केस में कितना क्रिटिसिज्म हुआ कि दिस यू नो जजमेंट वॉज नॉट यू नो अकॉर्डिंग टू द कस्टमरी प्रैक्टिसेस, राइट, एंड देर इज नो क्वेश्चन ऑफ एनी सबॉर्डिनेशन और डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन, यू नो, बिकॉज इट्स लॉन्ग स्टैंडिंग प्रैक्टिसेस, राइट, समझे, राइट. तो ऐसे केस में आप क्रिटिसाइज कर सकते हो किसका, जुडिशियल कैपेसिटी में जजेस का भी कर सकते हो, कोर्ट की जजमेंट का भी कर सकते हो, उसको फेयर रीजनेबल, ठीक है, फेयर एंड रीजनेबल, राइट, क्रिटिसिज्म, द लाइन इज वेरी थिन, ठीक है, किसको हम कब वो क्रिटिसिज्म अनरीजनेबल हो जाएगा, दिस इज टू बी डिसाइडेड बाय द कोर्ट्स इटसेल्फ एंड ऑफकोर्स बाय द यू नो द पीपल बाय वर्च्यू ऑफ द कॉमन सेंस. तो the conduct of a judge, even in judicial capacity, does not constitute contempt of court and hence is very much permissible. ये जाकरना इसको contempt नहीं कहते. Exactly. Prashant Bhushan के case में, there was a very long-standing debate that was going on कि this tweet of advocate should not have been subsumed as contempt of the court, क्योंकि उसने एक honest criticism किया. ठीक है, उसमें कोई ऐसा नहीं था कि इट कुड हैव इंटरफेयर्ड इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, राइट, एक ऑनेस्ट क्रिटिसिज्म था, राइट, तो उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में नहीं इंक्लूड करना चाहिए था. बट एनीवे,
नाउ व्हाई दिस पावर, ठीक है, ये मैंने आपको इंडिपेंडेंस जुडिशरी में भी बताया था कि ये पावर हमें किस लिए चाहिए, राइट, कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी इज सिने क्वा नॉन ऑफ ए डेमोक्रेटिक पॉलिटी, और रूल ऑफ लॉ को मेंटेन करने के लिए जुडिशरी की इंडिपेंडेंस बहुत जरूरी है. व्हाट इफ द जजेस यू नो वुड बी क्रिटिसाइज्ड यू नो फॉर देयर यू नो फॉर देयर कंडक्ट, ठीक है, अननेसेसरली, ठीक है, एंड बीइंग नॉन पॉलिटिकल पीपल दे हैव नो other avenue to protect themselves, you know, because they can't fight it out in the open, ठीक है, they cannot discuss something in the parliament, right? तो उनकी independence और authority को right assert करने के लिए, so that rule of law preserve रहे, उसके लिए contempt power बहुत जरूरी है. तो only justification contempt of power is the court to safeguard the independence of judiciary, ठीक है, which is very vital for the maintenance of rule of law in the society. बस इतना समय लेना, right? समय जैसे इन्होंने कहा कि अगर ये इंडिपेंडेंस, अगर कोर्ट का कोई अदर सपोज, अगर कंटेम्प्ट ऑफ पावर कोर्ट के पास, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट हम कहते हैं कि कोर्ट के पास कंटेम्प्ट पावर नहीं है, ठीक है, तो कौन उसकी जजमेंट मानेगा, कौन कोर्ट के ऑर्डर को मानेगा, राइट, और फिर जब कोर्ट के ऑर्डर को नहीं मानेगा तो फिर क्या होगा, हाउ कैन रूल ऑफ लॉ बी प्रिजर्व, बिकॉज जो ऑर्डिनरी एग्रीव पर्सन है दे विल कम आउट ऑन द स्ट्रीट्स एंड इंडल्ज इनटू फ्रैकास, इंडल्ज इनटू ब्लडशेड, ठीक है, तो सिविलाइज्ड यू नो जो सिस्टम है, राइट, डिस्प्यूट सेटलमेंट का, वो अल्टीमेटली ओपन ब्लडशेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है. तो जब सिविलाइज्ड सिस्टम ऑफ डिस्प्यूट सेटलमेंट हमें कोर्ट के थ्रू अवेलेबल है, क्योंकि उस आदमी को भरोसा है कि उसकी जजमेंट या उसके ऑर्डर को हमेशा कंप्लाई किया जाएगा, दिस इज व्हाई राइट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इज रिक्वायर्ड, अदरवाइज रूल ऑफ लॉ या अदरवाइज कोर्ट की अथॉरिटी को राइट प्रिजर्व नहीं किया जा सकता. तो दिस इज कोर्ट ने खुद ही कहा, अवेलेबिलिटी ऑफ एन इंडिपेंडेंट जुडिशरी एंड एन एटमोसफेयर वेरिन द जजेस में एक्ट इंडिपेंडेंटली एंड फेयरलेसली इज द सोर्स ऑफ एग्जिस्टेंस ऑफ सिविलाइजेशन इन सोसाइटी. एज सच द रिट मीन्स कोई भी ऑर्डर इश्यूड बाय द कोर्ट मस्ट बी ओबेड. It is the binding efficacy attaching with the commands of the court and the respect for the orders of the court which deter the aggrieved person from taking the law in their own hands. जैसे मैंने आपको हिंदी में बताया कि अगर right court के order या उसकी judgment को किसी ने नहीं माना तो लोग law अपने हाथ में ले लेंगे, फिर अपने तरीके से उसको settle करेंगे. This is why every person says that I will see you in court. This is the significance of because उसको पता है कि जो court का order मेरे favour में आएगा या दूसरी party के against में आएगा उसको हमेशा comply किया जाएगा. This is the justification for this power with the judiciary, right? What is the source of this power? ठीक है, as we already know that कि इस power का source कहाँ है, हमारा constitution है. Although our constitution does not explicitly mention this power, but in case of Supreme Court, Article 129 मैंने तो मेंशन भी किया है. ये सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 129 सुप्रीम कोर्ट की जो पावर्स और ज्यूरिसडिक्शन जब हम पढ़ते हैं उसमें लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट इज ए कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड. ठीक है, सिमिलरली कॉरस्पॉन्डिंग आर्टिकल इज फॉर हाई कोर्ट्स विच आल्सो डिफाइन हाई कोर्ट एज ए कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड. ठीक है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड आपने याद रख लेना, अमंग वेरियस यू नो अदर इम्प्लीकेशंस, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड का सबसे बड़ी इम्प्लीकेशन होती है पावर टू पनिश फॉर इट्स कंटेम्प्ट, अपनी कंटेम्प्ट. एंड ऑलवेज रिमेंबर दैट सिंस वी हैव अ सिंगल इंटेग्रेटेड जुडिशरी इन इंडिया दिस पावर इज एक्सरसाइज बाय आर हायर कोर्ट्स, सुप्रीम कोर्ट और फॉर दैट मैटर हाई कोर्ट, टू पनिश फॉर द कंटेम्प्ट ऑफ सबॉर्डिनेट कोर्ट्स एज वेल. मतलब अगर सबॉर्डिनेट कोर्ट्स की भी कोई कंटेम्प्ट कर रहा है, कोई उनके ऑर्डर या उनकी जजमेंट को नहीं मान रहा है, तो यू आर टॉप जुडिशरी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि उनकी सुपरिंटेंडेंट्स में सभी कोर्ट्स, तो वो भी कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग इनिशिएट कर सकती हैं सुमोटो. ठीक है, और थ्रू ए पिटीशन बाय एन एडवोकेट और एनी अदर सिटीजन. ठीक है, तो आर्टिकल 129 और 215 में ये पावर लिखी है और ये लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट इज अ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड अंडर आर्टिकल 129 एंड हाई कोर्ट इज ऑल्सो कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड अंडर आर्टिकल 215 विच मीन्स अमंग अदर थिंग्स राइट ए पावर विद द कोर्ट्स टू पनिश फॉर इट्स contempt. Although court of record का मतलब है कि court के जो records और judgments होंगे they will be considered as of evidentiary value, ठीक है, for future reference और उनको preserve किया जाएगा. But एक मतलब court of record का ये भी होता है power to punish for its contempt as well as for the contempt of subordinate courts.
राइट, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ कंटेंप्ट, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड लिखा है, राइट, एंड इस पावर को आगे लिखते हैं, इस पावर को इंप्लीमेंट करने के लिए, सो दैट कोर्ट के पास ये पावर हो, उसके लिए पार्लियामेंट ने एक लॉ बनाया जिसको कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट एक्ट कहते हैं, ठीक है। ये बेसिकली इंग्लैंड से हमने बारो किया था, यहां मोनार्क के पास ये पावर होती थी, एंड अल्टीमेटली राइट यू नो जब हमने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा तो उस वक्त हमने ये पूरी स्टोरी 1952 से 60s में फिर एक कमेटी बैठी जो हम डिस्कस करने लगी कि कंटेंप्ट में क्या क्या आना चाहिए। तो एवेंचुअली 1971 में राइट कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट इज अ यूनियन सब्जेक्ट, लिस्ट वन में है। उस पावर में हमारी पार्लियामेंट ने 1971 में कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट एक्ट बनाया जिसके अंडर वेरियस प्रोविजंस लिखे हैं कि किसको कितनी किस्म की कंटेंप्ट होगी, कंटेंप्ट की प्रोसीडिंग्स कौन इनिशिएट कर सकता है, उसकी सेक्शन 14 में लिखा है कि हु कैन मूव द कोर्ट, ठीक है, फॉर द इनिशिएशन ऑफ कंटेंप्ट प्रोसीडिंग्स, राइट। तो दो किस्म की कंटेंप्ट है जी इस एक्ट के अंदर, राइट, हमने सेक्शन 2 के अंदर इसकी लिखा हुआ है, अकॉर्डिंगली सेक्शन 2 ऑफ द कंटेंप्ट यू नो एक्ट, कौन सा, कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट एक्ट, कंटेंप्ट हैज बीन क्लासिफाइड इनटू 2 टाइप्स, दैट इज सिविल एंड क्रिमिनल। सिविल कंटेंप्ट हम सिंपल समझ लेना है कि सिविल कंटेंप्ट का मतलब होता है कोर्ट के ऑर्डर या जजमेंट या रिट को डिफाई करना, ठीक है, नॉन कंप्लाई करना, इज दैट क्लियर। एंड क्रिमिनल कंटेंप्ट इन सिंपल वर्ड्स मींस टू पब्लिश, राइट, something which will scandalize the court or which has a tendency of interfering with the course of justice, due administration of justice, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया वो पब्लिश हुए थे ना एक न्यूज़पेपर ने जो रिपोर्ट किया, ठीक है, वो क्रिमिनल कंटेंप्ट का मैटर है। तो सिविल कंटेंप्ट इज विलफुल, मैं आपको पहले बताया, विलफुल डिसोबीडियंस ऑफ ए कोर्ट ऑर्डर टू डू और अब्सटेन फ्रॉम डूइंग, ठीक है, ये सिविल कंटेंप्ट है, राइट। एक्सरसाइज टू इन्फोर्स एविडेंस, अगर कोई नई कोर्ट की जजमेंट ऑर्डर को मान रहा है तो उसके लिए कंटेंप्ट प्रोसीडिंग्स जो इनिशिएट होगी वो सिविल कंटेंप्ट का मैटर है। और एनी पब्लिकेशन, एनी रिटर्न और ओरल दोनों, ठीक है, विच स्कैंडलाइज द कोर्ट, ठीक है, स्कैंडलस इन नेचर, राइट, बिसाइड दिस एक्ट्स इंटरफेयर विद द ड्यू कोर्स ऑफ जस्टिस और फॉर दैट मैटर एनी एक्ट विच टेंड्स टू प्रेजुडिस द कोर्स ऑफ जस्टिस, जो मैंने आपको बताया था व्हाट अमाउंट्स टू कंटेंप्ट, उसमें से राइट वो मैटर, ठीक है, जो ड्यू कोर्स ऑफ जस्टिस में इंटरफेयर करते हैं, राइट, वो क्रिमिनल कंटेंप्ट की कैटेगरी में आते हैं। ऑलवेज रिमेंबर दैट दिस एक्ट ऑल्सो डिफाइंस द पनिशमेंट, ठीक है, ऑल्सो डिस्क्राइब द पनिशमेंट, एंड एज पर दिस एक्ट द पनिशमेंट इज 6 months इंप्रिजनमेंट, राइट, समय और फाइन ऑफ ₹2,000 और बोथ, ठीक है, दोनों हो सकते हैं, ये इसकी पनिशमेंट है जो कोर्ट देती है। बट सम टाइम it refrains from imposing any punishment, right, other than symbolic in nature, just like in Prashant, Advocate Prashant Bhushan case of ₹1, ठीक है, and sometimes it simply warns, ठीक है, the contemner, जो जिसने contempt किया उसको warn करती है, not to repeat this act in future, right? Who can approach the court? This is very important, again, बड़ा important इस act में लिखा कि कौन contempt proceedings initiate कर सकता है। तो याद रखना तीन तरीके हैं इसके लिए, अगर आपने कोर्ट में कंटेंप्ट प्रोसीडिंग इनिशिएट करनी है। नंबर 1 सुमोटो, कोर्ट अपने आप, सुमोटो मतलब सेल्फ कॉग्निजेंस ले सकती है किसी भी मैटर का जो कि कंटेंप्ट की कैटेगरी में आता हो, ठीक है, सुमोटो, राइट। ऑलवेज रिमेंबर दैट इन प्रशांत भूषण केस सुप्रीम कोर्ट टुक सुमोटो कॉग्निजेंस ऑफ दिस कंडक्ट ऑन द पार्ट ऑफ एडवोकेट एंड स्टार्टेड कंटेंप्ट प्रोसीडिंग्स अगेंस्ट द एडवोकेट, वो सुमोटो था। दूसरा कोई भी इंडिविजुअल, ठीक है कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी प्राइवेट सिटीजन इंक्लूडिंग एन एडवोकेट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और फॉर दैट मैटर ऑफ एनी अदर कोर्ट, वो भी कोर्ट अप्रोच कर सकता है फॉर ए मैटर कंटेम्पच्युअस इन नेचर अगेंस्ट द कोर्ट, ठीक है। उसकी कंडीशन सिर्फ एक्ट में ये लिखी है कि उस इंडिविजुअल को सॉलिसिटर जनरल या अटॉर्नी जनरल से रिटर्न में कंसेंट लेनी पड़ेगी कोर्ट में जाने के लिए, ठीक है, एंड दैट्स बाय इन स्टैंड अप कॉमेडियन कुणाल कामराज केस, राइट, अटॉर्नी जनरल वेणुगोपाल रिफ्यूज्ड दिस रिटन कंसेंट, राइट, यू नो टू एन इंडिविजुअल टू मूव कंटेंप्ट प्रोसीडिंग्स अगेंस्ट हिम, ठीक है। तो दो तीन तरीके हैं जी, ऑन इट्स ऑन मोशन, दैट इज सुमोटो एज मेंशन अबव, ऑन द मोशन ऑफ द अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल, ठीक है, ये एक्ट में लिखा है, राइट, एनी अदर पर्सन बट विद द कंसेंट ऑफ द अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल, ठीक है, इसके तरीके से राइट वो कंटेंप्ट प्रोसीडिंग्स शुरू कर सकता है। अब वे फॉरवर्ड क्या है जी, ये सारी चीजें हमने डिस्कस की, तो वे फॉरवर्ड क्या है कि
ये कंटेम्प्ट की पावर जो डिबेट चलती है कि कंटेम्प्ट की पावर हमारी जुडिशरी मिसयूज़ करती है, जो कि इट इज़ एब्सोल्युटली ए काइंड ऑफ एनाक्रोनिज्म इन अ डेमोक्रेटिक पॉलिटी वेर इन फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन इज अ गारंटीड फंडामेंटल राइट। ठीक है, तो इसका सिंपल आंसर है वे फॉरवर्ड दैट जजेस शुड नॉट बी ओवर सेंसिटिव टू टेक इवन एन ऑनेस्ट क्रिटिसिज्म एज एन ऑनस्लॉट अगेंस्ट यू नो द इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी और अगेंस्ट द अथॉरिटी ऑफ द जजेस। राइट, इसकी सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, इसलिए मैंने केस मैंशन किया है, अंबार वर्सेज अटॉर्नी जनरल फॉर ट्रिनिडाद एंड टोबैगो 1936 का केस है, जिसमें ये लाइन आप कोट कर सकते हो, जिसमें जस्टिस लॉर्ड एटकिन ने बोला था, बेसिकली अब इंग्लैंड, लॉर्ड एटकिन ने ब्यूटीफुली सम अप किया कि जस्टिस इज नॉट ए क्लोस्टर्ड वर्चू। ठीक है, जस्टिस ओपन होना चाहिए, कोई वर्चू नहीं है यू नो कंसील्ड वर्चू, शी मस्ट बी अलाउड टू सफर द स्क्रूटनी। ठीक है, मतलब ये सिंपल आपने आंसर कर देना है कि जजेस को इतना ओवर सेंसिटिव नहीं होना चाहिए। राइट, एज राइटली रिमार्क्ड बाय लॉर्ड एटकिन इन द फेमस लैंडमार्क केस इन अंबार वर्सेस अटॉर्नी जनरल दैट जस्टिस नॉट ए क्लोस्टर्ड वर्चू, शी मस्ट बी अलाउड टू सफर द स्क्रूटनी एंड द रिस्पेक्ट एंड बी रिस्पेक्टफुल टू इवन दो आउटस्पोकन कमेंट्स ऑफ द ऑर्डिनरी सिटीजन। ठीक है, सिमिलरली इवन आवर सुप्रीम कोर्ट इटसेल्फ, इटसेल्फ हेल्ड दैट इन द फ्री मार्केट ऑफ मार्केट प्लेस ऑफ आइडियाज क्रिटिसिज्म ऑफ द जुडिशरी जुडिशियल सिस्टम और द जजेस शुड बी वेलकम्ड सो लॉन्ग एज द क्रिटिसिज्म डू नॉट एम्पेयर और हैम्पर द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। ठीक है, इन प्रशांत भूषण केस सिंपली एंड प्लेनली इट वॉज नॉट एट ऑल एनीथिंग अमाउंटिंग टू an interference in the due administration of justice. So judges should not have been so much oversensitive, in convicting Prashant Bhushan for contempt of court. ठीक है, तो आपने कहा in a free market of ideas, as rightly remarked by the Supreme Court, समझे, criticism must be welcome. After all, judges also hold accountability towards the people, towards the public. ठीक है, in a democracy, everyone is accountable who occupies constitutional positions. But ओनली डिस्टिंक्शन दैट वो क्रिटिसिज्म जो हैम्पर ना करे ड्यू एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को, जब तक वो ये लाइन क्रॉस नहीं होती, लक्ष्मण रेखा क्रॉस नहीं होती, तब तक जजेस मस्ट वेलकम एनी क्रिटिसिज्म और एनी फेयर कमेंट अबाउट देयर कंडक्ट, ठीक है, और देयर बिहेवियर इन द डिस्चार्ज ऑफ जुडिशियल फंक्शंस। तो दिस इज ऑल, थैंक यू सो मच, बाय बाय।